ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਨਿਰਭੈ ਸਿੰਘ ਧੌਲਾ, ਸਵਾਗਤ ਤੁਹਾਡਾ ਫਨਕਾਰ ਟੀਵੀ 'ਤੇ। ਸਪੈਸ਼ਲ ਰਿਪੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ ਪਿੰਡ ਹੰਡਿਆਇਆ, ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਬਰਨਾਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਾਸ ਰਿਪੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਐਸੇ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪੇਂਟਿੰਗ ਦਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਜਿੱਦਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਕਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੀ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਕਲਾ ਹੈਗੀ ਆ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਅੰਦਰੂਨੀ ਇੱਕ ਪਰਮਾਤਮਾ ਵੱਲੋਂ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਆ। ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਆਈਡਲ ਨਾ ਮੰਨਦੇ ਹੋਏ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਕਾਪੀ ਨਾ ਕਰਦੇ ਹੋਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਆਪਣੀਆਂ ਪੇਂਟਿੰਗਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਬਣਾਈਆਂ ਨੇ, ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਪੇਂਟਿੰਗ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਉਹ ਪੇਂਟਿੰਗਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਟਾਈਮ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਆਸ ਪਾਸ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਪੇਂਟਿੰਗਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਇਸ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਨੇ ਬਣਾਈਆਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੂਬਰੂ ਕਰਾ ਰਿਹਾ, ਉਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਜਾਣਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਕਿੱਦਾਂ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਛੋਟੇ ਕਸਬਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀਆਂ। ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਆਪਣਾ ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਕਹਿ ਲਈਏ ਜਾਂ ਆਪਣਾ ਕਲਚਰ ਕਹਿ ਲਈਏ, ਉਹਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੇਂਟਿੰਗ ਦਾ ਕੰਮ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਹੁੰਦਾ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਪੁਰਾਣੇ ਸਮਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੇਡੀਜ਼ ਸੀ, ਔਰਤਾਂ ਸੀ, ਉਹ ਇੱਕ ਨਮੂਨੇ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਜਿੱਦਾਂ ਕਹਿ ਦਈਏ ਆਪਾਂ ਬਿਸਤਰਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਰਜ਼ਾਈਆਂ, ਸਰਾਣਿਆਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜ਼ਰੂਰ ਪੇਂਟਿੰਗਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੀਆਂ ਸੀ। ਪਰ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਮਾਡਰਨ ਯੁੱਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕਰੇਜ਼ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਘੱਟ ਪਾਇਆ ਜਾਂਦਾ। ਕਿਉਂ ਪਾਇਆ ਜਾਂਦਾ? ਕਿਉਂਕਿ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਇੱਕ ਪੇਂਡੂ ਲੈਵਲ ਹੋਣ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇੰਟਰਸਟ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਵੱਲ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਜਾਂਦਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਤਾਂ ਘਰੇਲੂ ਮਾਹੌਲ ਹੈ, ਇੱਕ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਪਰ ਇਸ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੇਂਟਿੰਗ ਦਾ ਸ਼ੌਂਕ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਵੇਂ ਆਇਆ ਵੀ ਮੈਂ ਪੇਂਟਿੰਗ ਬਣਾਵਾਂ, ਅਤੇ ਇਹ ਪੇਂਟ ਦਾ ਕੰਮ ਹੁਣ ਕਿੱਦਾਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਕਿੱਦਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਅੱਗੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਸੋਚਿਆ ਪੇਂਟਿੰਗਾਂ ਬਣਾਉਣ ਬਾਰੇ, ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਫਿਊਚਰ ਬਾਰੇ ਕੀ ਸੋਚਿਆ, ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਜਾਣਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ। ਹੈਲੋ, ਅਤੇ ਕੀ ਨਾਮ ਤੁਹਾਡਾ, ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਦੱਸੋ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਕੁਆਲੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਦਿਓ। ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਇਸ਼ਿਤਾ ਸ਼ਰਮਾ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਆਈਲਟਸ ਟ੍ਰੇਨਰ ਹਾਂ ਫਿਲਹਾਲ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸਾਇੰਸ ਬੈਕਗ੍ਰਾਊਂਡ ਤੋਂ, ਅਤੇ ਫਿਲਹਾਲ ਹੁਣ ਘਰ ਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਮੈਂ, ਲੋਕਡਾਊਨ ਹੈ ਸੋ ਘਰ ਹਾਂ ਮੈਂ। ਸਟੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਤੁਸੀਂ, ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪੇਂਟਿੰਗ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਕੁਛ ਪੇਂਟਿੰਗ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਵੀ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਸਟੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਸਾਇੰਸ ਬੈਕਗ੍ਰਾਊਂਡ ਤੋਂ ਹਾਂ, ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ 8-9 ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਸਾਇੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੇਰੀ ਹੈਗੀ ਸੀਗੀ, ਇਸ 'ਚੋਂ ਸਟੱਡੀ ਸੀ, ਤਾਂ ਇਹ ਸ਼ੌਂਕ ਸਿਰਫ ਆਪਦੇ ਤੱਕ ਹੀ ਸੀ ਉਦੋਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਸਾਇੰਸ 'ਚ ਚੱਲੀ ਅੱਗੇ, ਸਾਇੰਸ 'ਚ ਹੀ ਅੱਗੇ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਮੈਨੇ। ਕਦੋਂ ਤੋਂ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੋ ਜਿਹੜਾ ਪੇਂਟਿੰਗ ਦਾ ਸ਼ੌਂਕ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਕਦੋਂ ਤੋਂ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਆਇਆ ਵੀ ਮੈਂ ਪੇਂਟਿੰਗ ਬਣਾਇਆ ਕਰਾਂ? ਇਹ ਮੈਂ ਸਕੂਲ ਟਾਈਮ 'ਚ ਕ੍ਰਾਫਟ ਕਰਦੀ ਸੀਗੀ, ਤਾਂ ਉਸ ਟਾਈਮ ਕਦੇ ਪੇਂਟ ਕਲਰਸ ਨਾਲ ਕਦੇ ਯੂਜ਼ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕੀਤੇ, ਉਦੋਂ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿਵੇਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਨੇ ਆ ਉਹ, ਸੋ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਕੈਚਿੰਗ ਸਟਾਰਟ ਕਰਤੀ, ਉਦੋਂ ਫਾਈਲ ਲਿੱਤੀ, ਸਕੈਚ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤੇ, ਫਿਰ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਸ਼ੌਂਕ ਅੱਗੇ ਵਧਿਆ ਗਿਆ, ਲਾਸਟ ਲੈਕ ਬੈਕਗ੍ਰਾਊਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋਰੀ ਲੋਕਡਾਊਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੇਂਟ ਕਲਰਸ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਆਪਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਛੋਟੇ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ, ਤਾਂ ਡਰ ਕੱਢਿਆ ਆਪਦਾ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦੇਖ ਦੇਖ ਕੇ, ਮਤਲਬ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਥਰੂ ਜਿਹੜੀ ਪੇਂਟਿੰਗਸ ਦੀਆਂ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦੇਖ ਦੇਖ ਕੇ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸਿੱਖੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ, ਕੁਛ ਗਲਤ ਵੀ ਹੋਈਆਂ, ਕੁਛ ਖਰਾਬ ਵੀ ਹੋਈਆਂ ਪੇਂਟਿੰਗਸ, ਫਿਰ ਹੌਲੀ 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 ਟ੍ਰਿਕਸ ਆਈਆਂ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਕਲਰਸ 'ਚ ਹੀ ਹੋ ਗਈ, ਮਤਲਬ ਹੁਣ ਆਪਦੇ ਆਪ ਨੂੰ ਐਕਸਪਲੋਰ ਕਰਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਪੇਂਟਿੰਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਹ ਨਾ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਕੋਈ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਪੇਂਟਿੰਗ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਜਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਫਰੈਂਡ ਸਰਕਲ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਕਿਵੇਂ ਆਇਆ ਵੀ ਮੈਂ ਇੱਦਾਂ ਪੇਂਟਿੰਗ ਬਣਾ ਲਾਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਵਾਰ ਇੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਭੈਣ ਭਰਾ, ਮੰਮੀ ਡੈਡੀ, ਕੁਛ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਦੇਖ ਦੇਖ ਬੰਦੇ ਦੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ, ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਕਿੱਦਾਂ ਆਇਆ? ਮੇਰੇ ਮੰਮਾ ਥੋੜ੍ਹੇ ਕ੍ਰੀਏਟਿਵ ਨੇ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਪਲਾਂਟਸ ਨਾਲ ਆ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਾਕੀ ਕਲਰਿੰਗ ਕੁਲਰਿੰਗ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਡੈਕੋਰੇਸ਼ਨ ਦਾ ਰਹਿੰਦਾ, ਬਟ ਬਾਕੀ ਮੇਰੇ ਮਾਇੰਡ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਕੂਲ ਵਿੱਚ ਡਰਾਇੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ੌਂਕ ਸੀ, ਕ੍ਰੀਏਟਿਵ ਸੀਗੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕ੍ਰਾਫਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਮਨ ਕਰਦਾ ਉਦੋਂ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਖੁਦ ਨੂੰ ਵੀ ਡੈਕੋਰੇਸ਼ਨ ਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਵੀ ਨੀਟ ਐਂਡ ਕਲੀਨ ਹੋਵੇ ਏਰੀਆ, ਹੈ ਨਾ, ਬਾਕੀ ਅੱਛਾ ਲਿਖੇ, ਮੈਂ ਲਾਈਟਸ ਵਗੈਰਾ ਵੀ ਲਗਾ ਲੈਂਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹਾਂ, ਸੋ ਇਹ ਅੰਦਰੋਂ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਡੈਕੋਰੇਟਿਵ ਜਿਹਾ ਰੱਖੀਏ, ਤਾਂ ਉਵੇਂ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਪੇਂਟਿੰਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ, ਬਸ ਹੁਣ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਐਂ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਪੇਂਟਿੰਗਸ ਬਣਾਵਾਂ, ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਦੀ ਕੋਈ ਪੇਂਟਿੰਗ ਦੀ ਕੋਈ ਸੈਂਸ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵੀ ਕੋਈ ਮੀਨਿੰਗ, ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਮਤਲਬ ਮੇਰੇ ਤੱਕ ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ ਉਹ ਮੀਨਿੰਗ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਖਾਸ ਦੱਸਦੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ, ਅਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਕੋਈ ਸਟੋਰੀ ਵੀ ਸ਼ੋਅ ਕਰ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਹ ਪੇਂਟਿੰਗ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਕੋਈ ਪੇਂਟਿੰਗ ਦੇਖ ਕੇ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਵੀ ਐਵੇਂ ਬਣਾਵਾਂ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਉਵੇਂ ਵੀ ਬਣਾ ਲੈਂਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹਾਂ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਕੋਈ ਟ੍ਰਿਕ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਟੈਕਨੀਕ ਯੂਜ਼ ਕਰਕੇ ਦੇਖਣੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਉਸ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਪੇਂਟਿੰਗ ਵੀ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਹੁਣ ਵਾਲਸ ਵਗੈਰਾ 'ਤੇ ਲਗਾ ਲਈਆਂ, ਮੈਨੂੰ ਅੱਛਾ ਲੱਗਦਾ ਮੇਰੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੁਛ ਹੋਣਾ, ਸੋ ਬਾਕੀ ਮਨ ਲੱਗਦਾ ਮੇਰਾ ਇਹ 'ਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਮਤਲਬ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਖਾਲੀ ਸਮਾਂ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਬੈਠਦੇ ਹੋ ਵੀ ਪੇਂਟਿੰਗ ਦਾ ਕੰਮ? ਹਾਂਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਐਂ ਹੁੰਦਾ, ਨਹੀਂ ਖਾਲੀ ਸਮਾਂ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕੱਢਦੀ ਹਾਂ ਸਪੈਸ਼ਲੀ, ਮੈਨੂੰ ਐਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਵਿਹਲੇ ਹੋ ਕੇ ਬਸ ਬਹਿ ਜਾਈਏ ਅਤੇ ਫਿਰ ਇਹ ਕਰੀਏ,
बट ये है कि आपका खाली समा सिर्फ इस चीज़ वास्ते रखते हैं कि बस मैं बैठी हुआ तो मेरा समान आले दुआले हो और तो मैं ड्रॉइंग बनावा, बस मैंने कोई छेड़े ना। हाँ जी, एक थोड़ी गणेश की पेंटिंग देख रहे हैं जी, 13 के शायद तुम बनाई सी, है ना? हाँ जी, उदों मैं एक ट्रिक देखी सी जिद की सगा, मेरे स्कूल के मैम ने दसा सी भी आउटलाइन तो थ्रैड लाओ, तो थ्रैड मम्मा घर दरिया बुनते सके, तो थ्रैड उतों चक्या मैंने, तो वह थ्रैड थोड़ा जहाँ जो अपनी दूजा थ्रैड होंगे है ना, वो तो थोड़ा जो मोटा सगा, तो उन्होंने फिर पहला कलर किमें करते, कलर च डुबोया उन्होंने, मतलब आइडिया जहा लाया जिमें टीचर ने दसा, उस तो थोड़ा जहा परे होकर किया, फिर वह गणेश जी जोड़े से बनाए, तो उदो मेरे 10वीं पेपर खत्म हुए थे, तो जो पढ़ती से तो फिर घर थोड़ा कह देंगे भी यह जी काम मतलब भी पढ़ लो है ना, फिर जो 10वीं जो पेपर दिते उस तो बाद फिर फ्री हुई, तो फिर मैं पहला एक दिन मैं ड्रॉ किए फिर कलर किए, फिर वो थ्रैड वाली ट्रिक याद आई, फिर ये कले कले तो थ्रैड लगाया, फिर वो बनाई, वो मेरे पापा ने इन्नी ज़्यादा पसंद आई तो उन्होंने फिर मैंने फ्रेम करा के दी है पेंटिंग, तो ईवन कि उन्होंने मैंने ये भी कहा कि मैं किसी को गिफ्ट कर दाँ, तो फिर उस तो बाद पता नहीं इन्हों का मन किया या नहीं फिर मेरे को फिलहाल, बट उन्होंने काफ़ी अच्छी लगी सी। कितने दिनों में बनी सी वो पेंटिंग? इनू 3 दिन लगे थे, मतलब ये मानो कि पहले दिन मैंने उन्होंने सिर्फ ड्रॉ किया, दूसरे दिन उदों तो फिर खुला टाइम नहीं हों, छोटे होंगे सी तो खेडते भी सी, तो एक दिन ड्रॉ कर ली, दूसरे दिन पेंट कर लिया मतलब कलर्स कर ले, फिर तीजे दिन उत्ते पूरा थ्रैड लगाया, तो समान भी बहुत घट हों, तो हौली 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 कट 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 के तो फैविकॉल लगा के बस उवें उवें करके फिर पेंट किया, फिर स्पार्कल आई, स्पार्कल पता लग गया भी स्पार्कल भी कुछ होंगी है, फिर वो चीज़ लैके आई, उदो स्टेशनरी भी लिमिटेड होंगी जिनी के घर के स्कूल कहते उन्नी मिलती सी, उन्ने उन्ने फिर मैं बनाई पेंटिंग, तो फिर मैंने 3 दिन लग गए थे। एक असी पेंटिंग देख रहे हैं जिदे विच एक पंछी आ वो जिदा इहदे विच बल्ब दे विच है ना विचों बंद है, तो एक नैक्सट पेंटिंग तुसी बनाई आ ते तुसी कहा भी उहदे चों तुसी उहनूं बाहर कढ़ता, ये किदां दिमाग च आया, तो जिहड़ी पहली पेंटिंग आ वह मतलब कितों देखी सी जां मन की क्रिएटिविटी सी भी मैं इदां दी पेंटिंग बनावां? जी पहला पेंटिंग बनाई है जी बाहर से उस टाइम थोड़ी डिस्टर्ब सी, तो मतलब कई बार होंगे दिमाग में हूँ कई गल् बहुत सारिया चल रही होंगे, तो पेंटिंग कुछ देख रही सी मैं अपने फोन से, तो मैंने एकदम दिखी वो पेंटिंग, सो मैंने सोचा भी चलो बनाने, पहला तो एक बार सोच के फिर रखता, फिर आए हुए भी चलो बना लें, फिर ये पेंटिंग बनाने तो बाद जो मेरा फ्रेंड सर्कल से कद मैं सैड पेंटिंग कदम बनाई नहीं सी, सो उन्होंने मैंने बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पुट किए भी यह जी पेंटिंग क्यों बनाई, क्योंकि मेरिया सारिया पेंटिंग ना थोड़े लाइवली जी कलरफुल या कह लो भी खुशनुमा जी होंगे, तो फिर मैं क्वेश्चन का आंसर देने वास्ते फिर मैं पेंटिंग कंप्लीट किया, बट वो पेंटिंग जो सी देख के भी मैं ऐ फील होंगे भी इन्हें बाहर तो आना चाहिए, जो तो मैं बहुत सारे क्वेश्चन आने लग गए फिर मैं पेंटिंग कंप्लीट किया वह सैकेंड पार्ट बना के, क्योंकि मैं बहुत सारिया जगह पर देखा कि एक पेंटिंग एक क्वेश्चन होंगे तो दूसरा वह आंसर था वो पेंटिंग क्वेश्चन से, तो आंसर फिर मैं अपने आप बनाया, वो पेंटिंग जो पंछी अंदर कैद है वो कोशिश कर रहा अपने आप बाहर क्ढन की, बट फिर मैं दूसरे पेंटिंग बाहर काट ही दिता, वो निकल आया मतलब अपनी प्रॉब्लम उन्हें सॉल्व की और वो अपने बाहर आ गया, मतलब ये दिसना चाहती सी मैं जितना कि फ्रीडम नू लेके, यस यस इट्स काइंड ऑफ फ्रीडम, कदे एमे ता नहीं सी वो पेंटिंग बनी नू कितना टाइम होगा जिहड़ी ये तुसी बनाई सी फ्रीडम? ये पेंटिंग लास्ट लॉकडाउन दी स्टार्टिंग दे विच बनाई सी मैंने, उस टाइम ये सीगा कि कुछ होर ता हुंदा नहीं सीगा, तो अपने आप नू एक्सप्लोर करन दा सब तो बेस्ट टाइम मिला मैंने, क्योंकि टीवी सीरीज़ भी आप कद तक देख सकते हैं और फोन का सब तो बेस्ट पार्ट यह है कि जो तुम सोशल मीडिया ज्वाइन कर दो, मेरे लिए सोशल मीडिया ज्वाइन करना थोड़ा ज़्यादा एडवांटेजेस रहा, क्योंकि मैं इन चीज़ों बारे पता चला, मैं पता ही नहीं हूँ सभी लोग भी यह कुछ करते हैं, सो उन्होंने देखने तो बाद फिर मैंने अपने आप को इस चीज़ों के रखा, तो उदों ये पेंटिंग बनाई सी, तो यूजुअली मैं इस कमरे में ही होंगी सी, तो मेरा थोड़ा जहा बेसिक कंसैप्ट यही होंगे कि वो चीज़ में लैके अपना टेबल रखो पेंटिंग बनाओ ईयरफोन लगाओ और कोई डिस्टर्ब, स्पैशली बेस्ट पार्ट यह है कि फैमिली का कि डिस्टर्ब नहीं करते फिर जो मैं पेंटिंग बनाने, इन द एंड मैंने रिव्यूज़ भी देंगे किदा बनिया किदा नहीं, स्पैशली मेरे पापा वो हमेशा मैं तारीफ करन की बजाय मेरी गलतियां दस दे, सो दैट कि मैं अगली विच वो ना करा, तो एवें हुंदा मैं बस। हाँ जी, जिहड़ी पेंटिंग इहनूं आपां जिद्दां तुसीं कहा भी लॉकडाउन का भी एक है ना जकड़न सी अपने एकदम फ्रीडम होया, जां आपां कह दईए भी जिद्दां अज दे समाज विच आपां कहिंदे भी अपने लेडीज़ ना इस्त्रियां नूं जां कुड़ियां नूं है ना जिद्दां समाज दे विच इक जकड़न दा उहनां नूं पहलां जकड़न दे विच रख्या जांदा, कितने ना कितने जो अपने बलबूते या अपने दिमाग के समाज के विचर दें तो वह कितने ना कि सारिया जंजीर तोड़दियां ने, आस पास लोगों का कहण तो भी वो ही आ जाता भी जकड़न के ही आ जाता।
कह सकते हो क्योंकि अगर तुसी एक मिडिल क्लास फैमिली नू बिलोंग करदे हो भी तुसी एक पिंड विच रह रहे हो तो तुहानू बहुत सारे क्वेश्चन दे आंसर देने पैंदे आ तो कई बार वो फ्रस्ट्रेशन या कह लो या अपनी फीलिंग नू जाहिर करन दा तरीका है पेंटिंग्स बन जांदियां ने बहुत घट सैड पेंटिंग्स घट बनाईयां ने पर जिन्नियां भी बनाईयां दो चार वो मेरे तक ही ने यही एक सीगी जिहड़ी कि क्वेश्चन पुट होए बाकी थोड़े घट नज़र आंदियां ने एक अद्धी पेंटिंग होर है जिहदे विच खुद नू लै के मैं आपदे आप नू फड़िया वी विया बट वो छुट्टिया भी जा रहा इदां दियां मतलब चीज़ां जो दिमाग च आउंदियां फिर मैं उन्हां नू पेपर ते उतार दिंदी हुंदी हां। किसी करते हो किसी फॉलो जिदा हर एक का कुछ ना कुछ आइडल हों है ना जिदा कोई सिंगर आ वो सिंगर नू देख के गाउन लगता थोड़ा जिदा तुसी दस्सिया अपने माइंड अज के टाइम जो कोई बनाया भी जिदा यार भी आह एक बहुत वधिया पेंटर ने इन्हों देख के इदा दीज़ा मैं भी बनाव क्योंकि बहुत वर्ल्ड लैवल से एक आप कहने पेंटिंगा की जो सेल होंगी मिलियनज़ है ना बिलियन तक जाए पेंटिंग कुछ कुछ इदा का सोचा भी आनू दे आसन देख के आपू अपना अपना आइडल है। जो मैं ग्रैजुएशन सी तो चंडीगढ़ नॉर्थ कंट्री मॉल में अपने मामा जी नाल गई सी तो उत्थे एग्जीबिशन लगी हुई सी पेंटिंग्स की और उस टाइम थोड़ी जी ये सीगा कि मेरी फैमिली पुश करती सी कि तुसी पढ़ो है ना क्योंकि इदा दे प्रोफेशन अपने इंडियन फैमिलीज थोड़ा क्राइसिस ज़्यादा मानते हैं ना सो मेरी जिहड़े मामा जी सीगे वो थोड़े मैनू ज़्यादा मतलब एवं खुश होंदे सी जदों मैं ऐसा कुछ करदी तो वो एग्जीबिशन लगे सी तो उस टाइम मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटिड सी तो मैं उस जिहड़े बंदे ने पेंटिंग्स लगाईआं होईआं सीगीआं उसकी उसनू मतलब देखिया तो वो अपनी पेंटिंग्स नू एक्सप्लेन कर रहा सीगा तो मैं अपने मामा जी ने जो पिच किया तो उन्होंने मैंने वो मिलवाया तो जो उसने मैंने दसिया कि यह हो सकता या मैं तेनों करवाऊँगा ये वो उस तो बाद फिर मैं ज़्यादा फील होने लग गया कि मैं करनिया चाहिए चीज़ा जो मैं एग्जीबिशन देखी और लोगों की एक्साइटमेंट ईवन कि वह सेल हो रही सी और उन्होंने प्राइसिस देख के भी बड़ी हैरानी हो रही थी भी इन्ना ज़्यादा तो उस टाइम फिर मैं फील होया कि मैं जाना चाहिए वो बंदे का नाम सिकंदर है तो वो अपना एक अपना एक है उत्थे इंस्टीट्यूट वगैरह चंडीगढ़ है तो उस तो बाद थोड़ा जहा मैं ज़्यादा फील होया कि मैं अपने आप में ट्राई करना चाहिए। हाँ वैसे मैं किसी को एज इन फॉलो नहीं करती मेरे मम्मा क्रिएटिव ने उन्होंने देख देख के मैं वधिया वो भी खुश होंगे तो मैं कर लैनी हूँ। हाँ जी पेंटिंग बनाने दस्या भी तुसी रूम दे विच फैमिली सपोर्ट वधिया मिलता है जिदा भी पेंटिंग बनाने भी किसी ने डिस्टर्ब नहीं करना। हाँ जी पूरे खुश होंगे ये ईवन के कह भी देंगे भी रेसिपी कर लिया कर भी कोई नहीं पर जो मैं कंप्लीट कर दें तो तारीफ बहुत करते हैं तो ईवन हूँ कुछ क सेल भी हुई सीगा कुछ ने घर भी लगाइया अपने काफ़िया ने तो कुछ कहेंदे भी ने भी सानू दो बना के भी असं लानिया ने तो बड़े खुश होंगे भी किसी ने लई या कि बनाई क्यों बनाई किमें बनाई की है मेरे दादा जी ईवन पुछते हैं भी भाई दिन का तो है नहीं दस दे मैं कि बनया ये तो खुश हो जाते हैं तो वधिया ने सारे खुश ने वधिया खुश होंगे। हाँ जी जिदा देख रहे हैं पेंटिंग बहुत सारिया पेंटिंग कोई इदा की जी ज़्यादा दिल के करीब पेंटिंग हो क्योंकि थोड़े लिए तो सारी वै बैटर ने पर कोई खास पेंटिंग जी तुम खास समय से बनाई हो। हाँ जी मैनू ज़्यादातर मैं तो पेंटिंग जो कोई कोई कहता भी यह जी बना या आह बना वो बनदियाँ तो है नहीं क्योंकि मन के नाल होंदियाँ बट एक पेंटिंग मेरे मम्मा ने जरूर कही सी मैं ना वेस्ट मटीरियल चो बनाई सी मतलब वह यह कि घर स्लैब्स लगवाइया सीमेंट दियाँ तो एक स्लैब ना बच गई सी तो मैं सोचा भी चलो ये ट्राई करते हैं रैदर दैन गोइंग फॉर पेपर तो मैं उसनों उसे जो मैं सोची भी मैं की बनावा तो मेरे मम्मा कहें मैं गणेश जी बना के दे सॉरी शिव जी बना के दे तो फिर मैं वो बनाई सी तो मेरे मम्मा बहुत ज़्यादा खुश हुए उन्होंने देख के तो ईवन कि उन्होंने अपने कमरे च लाई भी है हूँ वो तो काफ़िया ने जो मैं वो बना के पोस्ट की तो बहुत जन ने कहा भी सानू दे दे बट मम्मा कहें मैं रखनी है तो वो मैंने पेंटिंग बहुत पसंद है कि मैं तो भी मेरे मम्मा ने कही और मैं तो बन गई वो तो वो खुश ने इस टाइम। हाँ जी पेंटिंग्स थोड़े को बहुत ने है ना पर जिदा जिन्ना मतलब लोड़ आ थोनू उन्ना हंगारा क्योंकि स्कूल टाइम के एक तुम प्राइवेट इंस्टीट्यूट तो पढ़े हो थोड़ा कॉलेज भी प्राइवेट रहा कोई इदा का उदू उस टाइम नहीं किसी टीचर का इदा साथ मिले या किसी कोई इदा का कॉलेज के शख्सियत आई हो जिन्हें थोड़ा सराया हो मतलब जो थोड़ा अगे तक ले जाना चाहता हो कुछ इदा का कोई रहा संपर्क के स्कूल लैवल तो या टीचर वगैरह या कोई भी स्कूल लैवल तो इन्नी ज़्यादा नहीं सी क्योंकि मेरे क्लास कॉम्पीटिशन उदो भी बहुत सी एक कुड़ी होंगी सी मेरे नाल है ना उसकी ड्राइंग मेरे नालों ज़्यादा अच्छी सी थोड़ा मेरा स्कैचिंग च आई एम वीक तो उस टाइम खुद नूं भी आई सी भी लाइटली लैंदी सी या फिर मैं कह दो कि बस इंट्रस्ट नाल ही करदी सी तो अपने आप नूं कदे पुश करन दी या कॉम्पीटिशन च लैके नहीं मैं गई तो कॉलेज लैवल दे विच आई सी कि मैं थोड़ी जी शुरू तो एक स्कूल च पढ़ी हां तो दोस्त बनाने थोड़े औखे ने मैनूं तो कॉलेज लैवल ते स्टडी रिलेटेड ही रही मैं
बट जदों मैं टीचिंग दे विच आई तो जदों टीचिंग दे विच नाल दे कोलीग्स ने देखना शुरू किया तो उन्होंने मैंने जरूर पुश किया ताइयों मेरिया सेल होनी शुरू हुई उन्होंने लैती पहला फिर उन्होंने अगे कहा पिच किया फिर मेरा थोड़ा स्टार्टिंग हुई है तो फिर मैं हूँ खुद भी फील हों बाकी थोड़ी मच्योरिटी घट से उस टाइम पता घट से हूँ थोड़ा जहा जिमें जिमें टाइम बढ़ता जाता हूँ पता भी लगता बाकी सर्कल बन जाता एवं हों जिदा हम पेंटिंग दे नाल नाल टीचिंग का कम कर दो इदा समा निकल जाता जदा हों भी म अज मतलब पेंटिंग नहीं कुछ बनाया शायद रात को बैठ के बनाने लग जाने कुछ इदा का दिमाग च करती हाँ मैं इदा मतलब डांट भी बहुत खानी है फिर मैं क्योंकि कई बार की होंगे कि कम वेरी स्ट्रेसी ये निकलते स्पैशली कि मैं कह कि अगर मैं थक गई तो मैं कुछ छोटा जहा ही बनावा पर मैं बनावा पर चित्तर पैंदे आ फिर है ना डांट पैंदी है कि तुसीं थक गए तो हुण फिर आ लग गई है ना तो संडे की वेट जरूर करती हूँ मैं हर संडे जो तो जॉब से जाती सी तो फिर मैंने ए हुंदा सी बस संडे आ जाए कि बिना किवें करके तो मैं एक ड्रॉइंग बनावा बनावा जरूर बनावा तो संडे की वेट जरूर हुंदी सी इन केस कई बार बिच नूं दो घंटे मिल गए जॉब तो बाद शाम नूं जां लग रहा फिर बना लैंदी सी जरूर बना के पैंदी सी ए हुंदा सी वी जे बस जिद फड़ ली जां ए नहीं पता सवेरे जल्दी उठ के बनावा एवें नींद नूं भी बहुत बार कॉम्प्रोमाइज़ किया तो बनाना ही बनाना फिर तो मतलब जो मन है मन च हों फिर नींद भी नहीं आती हाँ जी फिर ए हों कि बना ही है फिर वो डाले एक होर है जो शुरू कर लैनी फिर उन्होंने खत्म करके ही उठती हूँ बिच छड़ के नहीं मन लगता फिर किसी होर काम च फिर उन्होंने खत्म करके ही फिर अगर कोई काम करती हूँ जिमें दसिया पिछली बार तुम लॉकडाउन के जोड़ा ज़्यादा जो थोड़ा फोकस रहा वो ज़्यादा पिछले लॉकडाउन च रहा हूँ इस बार फिर भी जोड़ा थोड़ा इंस्टीट्यूट है शायद बंद होना लॉकडाउन करके हूँ दोबारा वो फोकस उतों ही दोबारा फिर शुरू हो गया कम हूँ मतलब थोड़े को समा भी है कुछ इदा का क्रिएट जिदा तुम करते हो मतलब ये जो समा इन हूँ ज़्यादा अपना पेंडिंग्स से करोगे भी फोकस रहे मेरा ज़्यादातर मैं कुछ नवा कर कोशिश कर हाँ जी मैं मतलब हले तो बहुत कुछ सीखना बाकी है मतलब यह है कि मैं तो अजे बहुत अपने आप को वीडियोज़ देख के एक्सप्लोर किया कोशिश यह रहेगी कि अगे जाके प्रोफेसनली सीखा बट यह है कि इस लॉकडाउन में भी मैं ज़्यादा अच्छे तरीके यूज़ करूँगी क्योंकि पिछली बार तो ऐ सी कि चलो है ना वीडियो देखी बना लिया वीडियो देखी बना लिया बट कुछ को यह जी ने भी जो बच्चे बनाते हैं ना तो इस बारी मैं थोड़ा जहा ज़्यादा जिमें टफ वाली होंदिया ने या उन्होंने देख के जो 3D आर्ट आ जाता फिर वो थोड़ा कोशिश करूँगी कि इस बार आपदे आप उस तरीके लैके जावा मैं लॉकडाउन के हूँ मैं काफ़ी बना भी चुकी तो हूँ अगे भी बनाऊँगी देखूँगी अगर टाइम ज़्यादा मिलता तो फिर मैं लगी रहूँगी ये हाँ जी चलता रहू ये लॉकडाउन के बिल्कुल बिल्कुल एक जिदा थोड़ी सारिया पेंटिंग्स देखिया सारिया पेंटिंग्स ही बहुत वधिया ने है ना जिदा मैं थोड़ा दस्या भी थोड़े जो मैं चॉइस पूछा क्योंकि सारिया थोड़े लिए एक बैटर चॉइस कह सकते हैं आप लॉकडाउन के शुरू किए इस बार फिर लॉकडाउन हो सकता समा लग जाए पेंटिंग कुछ जिदा द यह हूँ अपना तुम साइंस के ग्रेजुएशन कर ली हूँ कदे दिमाग च आया भी काश भी मैं मेरे को टाइम हों मैं मतलब इस लाइन के शुरू शुरू तो आ जाना चाहिए सी जिदा जो ग्रेजुएशन के जो तुम कुछ इदा आर्ट न रिलेटड किया हों शायद थोड़ा जो अज के टाइम जिदा थोड़ी कला जी थोड़ी पेंट आ होर नहीं मतलब इदा निखर के सामने आ जाती कुछ ना कुछ इदा फर्क पैना सी नहीं मैं एक टाइम तो नैगेटिव लेंदी सी कि शायद मैं करना बट मैं हूँ ए लगता कि यह चीज़ पॉजिटिव रही है क्योंकि कल्ली एक चीज़ च होना भी वधिया गल नहीं हुंदी है ना बाकी यह है कि इस चीज़ नूं मैं अपनी स्ट्रेस रिलीव करन दा तरीका रख्या या अपनी खुशी दा तरीका सो जे मैं मेरे पेरेंट्स ने जिहड़ा मेरे लिए डिसीजन लैता सी ग्रेजुएशन साइंस दा वो भी उस नाल भी मैं बहुत ज़्यादा खुश हाँ क्योंकि अपने आप नूं रिप्रजेंट करन लई आई एम रेडी फॉर है ना कि हुण मैं अपने आप नूं रिप्रजेंट कर सकदी हाँ बींग अ टीचर कि मैं बच्चों नूं पढ़ा सकदी हाँ या आइल्स ट्रेनर मैं उन्हां नूं पढ़ा सकदी हाँ तो अपने आप नूं इस तरीके नाल भी रिप्रजेंट कर सकदी हाँ हालांकि यह हैगा पॉइंट कि अगर मैं पहला हो जाती ए मैं अपने आप को उस टाइम हाँ जी कर लेंदी बट यह है कि हर चीज़ का समा हों है ना तो हूँ मैं ऐ लगता कि पता भी हूँ मैं हूँ इनू अगे मैं अपने आप पुश कर लूँगी तो शायद ज़्यादा खुश होऊंगी रैदर दैन अपने पेरेंट्स की सपोर्ट लैके कर दी तो हूँ की पता मैं अपने आप ही चली जावा इस मैं कोई ज़्यादा नैगेटिव नहीं पॉजिटिव ज़्यादा लग रहे इस चीज़ के पेंटिंग्स थोड़ी बिकन लग गई कुछ इदा दिमाग है भी मैं होर बनावा क्योंकि एक आप कह दें शायद कितना कितने लाइफ च अगे बढ़ने लिए पैसा भी जरूरी होंगे ये थोड़ा लग रहा भी हूँ जोड़ा तुम शौक रखिया मतलब अपने दिल की तसली लिए कर रहे थे हूँ जिदा पेंटिंग्स बिकन लग गई इदा दिमाग है भी वधिया चीज़ हो रही है बिक रही ने आप होर बनावे होर बेचा
ਵਿਕਣ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਮਤਲਬ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ 'ਚ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਬੰਦਾ ਤਾਰੀਫ ਬਹੁਤ ਕਰਦਾ। ਮੇਰੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪੇਂਟਿੰਗ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਹ ਇੱਕ ਲੜਕੀ ਨੇ ਬੁੱਕੇ ਪਕੜਿਆ ਹੋਇਆ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਫਰੇਮ ਕਰਾਉਣ ਜਦੋਂ ਗਈ ਸੀ ਤਾਂ ਉਹ ਅੰਕਲ ਨੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕੀਤਾ ਕਿ ਇਹ ਬਣੀ ਹੋਈ ਪੇਂਟਿੰਗ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਹ ਅੰਕਲ ਨੇ ਨਾ ਬਹੁਤ ਕਰੀਬ ਤੋਂ ਉਹਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਸੀਗਾ, ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਟੱਚ ਵੀ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ। ਸੋ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਦੋਂ ਚੱਲਦੇ ਆ ਨਾ, ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਤਲਬ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਨਾ 2 ਦਿਨ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਮਨ ਚੱਲਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਾਰੀਫ ਹੋਈ। ਤਾਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਪੇਂਟਿੰਗਸ ਲਗਾਈਆਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਘਰ, ਕੁਛ ਦੋਸਤ ਨੇ, ਕੁਛ ਅੱਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਲੋਕ ਘਰ ਅੱਛਾ ਘਰ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ ਨਾ, ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲਗਾਉਂਦੇ ਆ, ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਜੋ ਕੁਐਸਚਨ ਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਬਣਾ ਕੇ ਮਿਲਣਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਚੀਜ਼ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ੀ ਦਿੰਦੀ ਹੈ, ਰੈਦਰ ਦੈਨ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪੈਸੇ ਆਉਣਗੇ, ਹੈ ਨਾ। ਪੈਸੇ ਤਾਂ ਚਲੋ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀ ਆਉਂਦੇ, ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਇੱਧਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਿਸਟਮ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਵੀ ਚਲੋ ਕੀ ਲੈਣੇ ਆ, ਹੈ ਨਾ, ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੇਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਾਇਨੇ ਰੱਖਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ 2 ਦਿਨ ਮੈਂ ਵਧੀਆ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀ ਹਾਂ, ਫਿਰ ਐਂ ਵਧੀਆ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ ਮੇਰੇ ਲਈ। ਅਤੇ ਜੇ ਕੋਈ ਕਹਿ ਦੇ ਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਲਾਉਣੀਆਂ ਨੇ ਕੁਛ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ, ਹੈ ਨਾ, ਫਿਰ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਹੋਰ ਬਣਾ ਲੈ, ਹੈ ਨਾ। ਵੈਸੇ ਪੈਸਾ ਤਾਂ ਚਲੋ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨ ਦਾ ਇੱਕ ਡਿਵੈਲਪ ਆਪਾਂ ਕਰ ਹੀ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਬਟ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਆਪਣੇ ਮਨ ਨਾਲ ਔਰ ਅੱਗੇ ਵੀ ਉਹ ਪਿਚ ਕਰਦੇ ਮੇਰੇ ਲਈ ਵੀ ਉਹ ਕੁੜੀ ਬਣਾਉਂਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਤਾਂ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਰਹਿ ਰਿਹਾ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਲਈ, ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਇਸ ਵਾਰ ਵੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇਸ ਚੀਜ਼ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਵਧੀਆ ਲੱਗਦਾ ਜਦੋਂ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਆਉਂਦੇ ਆ ਤਾਰੀਫ ਕਰ। ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕਿ ਕਦੇ ਕੋਈ ਆਵੇ ਅਤੇ ਨਾ ਕਹਿ ਕੇ ਜਾਵੇ। ਜਿਹੜਾ ਲਿਵਿੰਗ ਰੂਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਪੇਂਟਿੰਗਸ, ਉਹ ਹਰ ਕੋਈ ਬੈਠ ਕੇ ਦੇਖਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਪੁੱਛਦਾ ਵੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ੀ ਦਿੰਦੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿਵੇਂ ਜਿਹਾ ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ਼ਨ ਦੇਈਏ, ਬਟ ਖੁਸ਼ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦਾ ਮਨ। ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਪੇਂਟਿੰਗਸ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਦੇਖ ਕੇ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੋ, ਹੈ ਨਾ, ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਦੇ ਆਉਂਦਾ ਵੀ ਕੁਛ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰੀਏ? ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਬਟ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ, ਹੈ ਨਾ, ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਨੈਗੇਟਿਵ ਹਿੱਸਾ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਬੇਸਿਕ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ। ਮੈਨੂੰ ਐਂ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਦੇਖੀ ਚੀਜ਼, ਮੈਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਟਰਾਈ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਬਣਾਵਾਂ। ਕੱਲ੍ਹ ਇੱਕ ਪੇਂਟਿੰਗ ਬਣਾ ਕੇ ਹਟੀ ਹਾਂ, ਉਹ 3D ਸੀਗੀ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਬਣੂਗੀ, ਬਟ ਇਹ ਸੀਗਾ ਕਿ ਚਲੋ, ਹੈ ਨਾ, ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਟ੍ਰਿਕਸ ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਆਉਂਦੀਆਂ ਸੀ ਮੈਂ ਸਭ ਲਗਾ ਕੇ ਦੇਖੀਆਂ, ਅਤੇ ਉਹ ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹਦੇ ਨਾਲ 50% ਮਿਲਦੀ ਜੁਲਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਸੈਟਿਸਫਾਈ ਹੋਈ। ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਮੈਜੀਨੇਸ਼ਨ ਵਾਲੀਆਂ ਨੇ ਜਾਂ ਖੁਦ ਦੀ ਕ੍ਰੀਏਟੀਵਿਟੀ ਹੈ, ਇਹ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਨੂੰ ਐਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜਦ ਮੈਂ ਇੱਕ ਕੋਰਸ ਕਰ ਲੂੰਗੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਐਵੇਂ ਐਕਸਪਲੋਰ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹਾਂ ਮੈਂ, ਤਾਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਉਹ ਨੈਗੇਟਿਵ ਕੁਐਸਚਨ ਦਾ ਆਨਸਰ ਹੈ, ਬਾਕੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਹਾਂਜੀ, ਬਸ ਉਹ ਮਨ 'ਚ ਖਲਲ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਨ ਦੇ ਜਿਹੜੀ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕ੍ਰੀਏਟਿਵਿਟੀ ਕੁਛ ਵੀ ਆਉਂਦਾ, ਹੈ ਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਜਿੱਦਾਂ ਪੇਂਟਿੰਗ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਉਤਾਰਨਾ, ਇਹ ਇੱਕ ਕਲਾ ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਚਲੋ ਤੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਫੋਕਸ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਚੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਕੰਮ, ਇਨ ਫਿਊਚਰ ਕੁਛ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਕੋਈ ਡ੍ਰੀਮ ਪੇਂਟਿੰਗ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਪੇਂਟਿੰਗ ਬਣਾਉਣੀ, ਕੁਛ ਵੀ ਇਸ ਰਿਲੇਟਡ ਨਾਲ? ਫਿਲਹਾਲ ਤਾਂ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਐਗਜੀਬਿਸ਼ਨ ਤੋਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇੰਸਪਾਇਰ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਚਾਹੂੰਗੀ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣਾ, ਬਟ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਜਦ ਤੱਕ ਮੇਰੀਆਂ ਖੁਦ ਦੀਆਂ ਓਰਿਜਨਲ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਪੇਂਟਿੰਗਸ ਨੂੰ ਨਕਲ ਕਰਕੇ ਹੋਏ ਐਗਜੀਬਿਸ਼ਨ ਲਗਾਉਣ ਦਾ ਕੋਈ ਲੌਜਿਕ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਸੋ ਮਨ 'ਚ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਰੈਡਿੰਗ ਕਰ ਲਉਂਗੀ ਕਿ ਮੇਰੀਆਂ ਆਪਦੀਆਂ ਪੇਂਟਿੰਗਸ ਹੋਣਗੀਆਂ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਐਗਜੀਬਿਸ਼ਨ ਲਗਾਉਂਗੀ, ਔਰ ਖੁਦ ਦੀ ਇੱਕ ਆਰਟ ਗੈਲਰੀ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਇਨ ਫਿਊਚਰ, ਹੈ ਨਾ, ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਜੋ ਵੀ ਹੋਏਗਾ, ਹੈ ਨਾ, ਜੋ ਵੀ ਪੜੂੰਗੀ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਜਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਸ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਪਲਾਨ ਕਰੂੰਗੀ। ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਮਨ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਐਗਜੀਬਿਸ਼ਨ ਲਗਾਵਾਂ, ਉਹ ਵੀ ਆਪਣੀਆਂ ਓਰੀਜਨਲਸ ਦੀਆਂ। ਸੋ ਇਹੀ ਚਾਹ ਓਕੇ ਫਨਕਾਰ ਟੀਵੀ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਲਈ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ, ਇਨ ਫਿਊਚਰ ਲਈ ਬੈਸਟ ਆਫ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮੱਚ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਸਨ ਇਸ਼ੀਤਾ ਜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮਿਲਾਇਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਪੇਂਟਿੰਗਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿੱਦਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਆਇਆ, ਤਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਨ ਫਿਊਚਰ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਲਾਨ ਸੋਚ ਰੱਖਿਆ ਉਸ 'ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਨਾ। ਫੈਮਿਲੀ ਵੱਲੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਹਿਯੋਗ ਮਿਲ ਰਿਹਾ, ਇੱਕ ਪਿੰਡ ਲੈਵਲ ਤੋਂ ਉੱਠ ਕੇ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ, ਇੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਪੇਂਟਿੰਗਸ ਬਣਾਉਣੀਆਂ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਕਲਾ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਵੀ ਇਨ ਫਿਊਚਰ ਮੈਂ ਹੋਰ ਵੀ ਅਪਡੇਟ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ। ਸਾਇੰਸ ਗ੍ਰੈਜੂਏਟ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਇੰਟਰਸਟ ਆ ਪੇਂਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ। ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਖਲਲ ਹੈ ਵੀ ਜੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਸਟੱਡੀ ਹੈ ਜੇ ਇਸ ਰਿਲੇਟਡ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਅੱਜ ਸ਼ਾਇਦ ਕਿਤੇ ਵਧੀਆ ਇੱਕ ਪੇਂਟਰ ਦਾ ਕੰਮ ਵਧੀਆ ਕਰਨਾ ਸੀ ਪੇਂਟਿੰਗ ਦਾ ਕੰਮ। ਸੋ ਇਹ ਸਨ ਮੈਡਮ ਇਸ਼ੀਤਾ ਜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਪੇਂਟਿੰਗਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਨੀਚੇ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਆਪਣਾ ਫੀਡਬੈਕ ਜ਼ਰੂਰ ਦਿਓ, ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ, ਲਾਈਕ ਕਮੈਂਟ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰੋ, ਕੁਛ ਵੀ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਫੀਡਬੈਕ ਆ ਇਨ ਫਿਊਚਰ ਲਈ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਜੀ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ।